Hello everyone, welcome to my channel, and in this video I am going to tell you some basics of typing for SSC CHSL 2019 examination which is going to be held on 3rd of November 2021. So typing के लिए हमें सबसे पहले कुछ basics पता होने चाहिए, right? सबसे इम्पॉर्टेंट टाइपिंग में हमारी फिंगर्स की पोजीशन होती है। जब तक हमारी फिंगर की पोजीशन सही नहीं होगी तब तक हम जो स्टैंडर्ड वर्ड पर मिनट है 35 WPM मांगते हैं SSC CHSL में, वो हमारा अचीव नहीं हो पाएगा। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल फिंगर्स की पोजीशन हमें पता होनी चाहिए। दिस वन इज़ इंडेक्स फिंगर, दिस वन इज़ मिडिल फिंगर, दिस इज़ रिंग फिंगर एंड दिस वन लास्ट वन इज़ लिटिल फिंगर। ओके, सो सबसे पहले ये जो मिडिल रो है इसको होम रो भी कहते हैं, ASDF एंड फ्रॉम दिस हैंड JKL कोलन। तो ये हमारे फिंगर की स्टैंडर्ड जो पोजीशन है होम रो पे ये होनी चाहिए, राइट। और सबसे ज़्यादा ध्यान देना है हमें फिंगर पोजीशन के साथ साथ जो हमारी रिस्ट होती हैं, दिस वन रिस्ट जो हैं ये हमारी नीचे टच नहीं करनी चाहिए। टाइपिंग जब हम करते हैं तो ये नीचे टच नहीं करनी चाहिए। अगर नीचे टच करेंगी तो अगर सिर्फ ऐसे फिंगर्स मूव होती रहेंगी तो उतनी एफिशिएंटली टाइप नहीं होगा। तो ये जो रिस्ट है ये हमें ऊपर उठा के रखनी है, रादर दैन हम लोग इसको टेबल पर रेस्ट पोजीशन में रख रहे हैं। ओके, इसके बाद फिंगर्स पोजीशन हमारी जो मिडिल फिंगर है होम रो पे ये होनी चाहिए ASDF, G इससे टाइप होगा एंड H इससे JKL कोलन, और इसी से ही ऊपर से ही Q होगा एंड फ्रॉम दिस फिंगर W, देन E, देन R, T, Y, U, I, O एंड P, और ये नीचे वाली रो हो गई Z, X, C, V, B, N, M, कॉमा एंड फुल स्टॉप। ओके, सो फिंगर पोजीशन के बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है वो होता है हमारा पोस्चर। जब तक हमारा पोस्चर सही नहीं होगा तो हम एफिशिएंटली टाइप नहीं कर पाएंगे। पोस्चर एज इन सबसे पहले जो टाइपिंग करनी है हम लोगों को वो किसी भी चेयर पे बैठ के करनी है, और ऐसे बेडरूम में या फिर बेड पे बैठ के या सोफ़ा पे बैठ के टाइपिंग नहीं करनी है, क्योंकि जो एफिशिएंटली टाइपिंग होती है वो चेयर एंड टेबल पे ही बैठ के हो पाती है। तो आप कोशिश करें अगर टाइपिंग कर रहे हैं तो चेयर पे बैठ के करें एंड ट्राई टू मेंटेन योर पोस्चर फर्स्ट ऑफ ऑल। ओके, अगर आपका पोस्चर मेंटेन नहीं होगा, अगर आपकी बैक जो है वो स्ट्रेट नहीं होगी तो आप 1 या 2 या 2-3 मिनट टाइप कर पाएंगे। उसके बाद क्या होगा, आपकी बैक में पेन होने लगेगा तो आप ज़्यादा देर तक टाइपिंग नहीं कर पाएंगे। ओके, सो पोस्चर का ध्यान देने के बाद हमें ये ध्यान रखना है कि जितनी भी कीज़ हैं, लाइक जो होम रो है, दिस वन होम रो एंड अपर रो एंड दिस वन लोअर रो, और ये जो नंबर्स हैं, नंबर्स इतने इम्पॉर्टेंट नहीं है, नीदर नंबर्स नॉर दी स्पेशल कैरेक्टर्स, ये इतने इम्पॉर्टेंट नहीं होते हैं। बिकॉज SSC में जितना भी आता है, जो भी आपसे पैसेज वो लोग टाइप करने को बोलते हैं, उसमें स्पेशल कैरेक्टर्स और नंबर्स कम होते हैं रादर दैन जितने भी आपके अल्फ़ाबेट एंड लेटर यूज़ होते हैं, राइट। सो टच टाइपिंग के लिए हमें ये सारे जितने भी लेटर्स हैं, ऑल ऑफ दीज अल्फ़ाबेट, ये हमें याद होने चाहिए। और ड्यूरिंग द टाइपिंग अगर आपको कुछ भी दो कीज़ में जो नियर बाय कीज़ होती है लाइक R एंड T एंड फ्रॉम दिस साइड C एंड V, दिस वन U एंड Y, N एंड M, इनमें स्टार्टिंग में आपको थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन हो सकती है। लाइक अगर आपको R प्रेस करना है तो गलती से T प्रेस हो गया, तो द मेन थिंग इज़ यू नीड टू फोकस ऑन एक्यूरेसी। जितना ज़्यादा आप एक्यूरेट टाइप करने की कोशिश करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड इंक्रीज़ होती जाएगी एंड उतनी जल्दी इम्प्रूवमेंट दिखेगा आपको टाइपिंग में। और एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि जो बैक स्पेस है वो बैक स्पेस अगर आप जितना कम प्रेस करेंगे, जितनी कम बार दबाएंगे, उतनी आपकी फास्ट जल्दी जल्दी स्पीड बढ़ेगी, राइट। क्योंकि जितनी बार हम बैक स्पेस प्रेस करते हैं, मतलब लाइक कोई भी वर्ड है लाइक WORD, अगर हमने वर्ड को WOR की जगह WOR के बाद D की जगह S दब गया, तो राइट, अगर हम S को बैक करेंगे फिर देन D दबाएंगे तो हमने एक लेटर को हटाया फिर देन एक टाइप किया, तो इससे क्या होगा कि मतलब जितना हम बैक स्पेस दबाते जाएंगे उसके बदले में हम और एक्स्ट्रा वर्ड्स टाइप कर सकते हैं।
तो इस वजह से क्या होता है कि बैक स्पेस अगर यूज़ करते हैं तो हमारी एक्यूरेसी पे, सॉरी एक्यूरेसी नहीं, हमारी स्पीड पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो जितना कम हो सके उतना बैक स्पेस यूज़ करें, एंड आपको टाइपिंग में उतना जल्दी इम्प्रूवमेंट दिखेगा जितना आप कम बैक स्पेस यूज़ करते हैं। ओके, सो जितने भी बिगनर्स हैं लाइक टाइपिंग की मतलब नहीं सीखी है सही से, लाइक या फिर टच टाइपिंग बहुत अच्छे से नहीं आती है, तो आई एम टेलिंग यू अ वेबसाइट कॉल्ड typingclub.com। और typingclub.com बहुत अच्छी वेबसाइट है बेसिक्स के लिए, और इससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। टच टाइपिंग में आपको बहुत इम्प्रूवमेंट मिलेगा। एंड बाकी जितने भी पैसेज अगर आपको प्रैक्टिस करने हैं तो 250 पैसेज आपको सोनी टाइपिंग ट्यूटर प्रोवाइड करता है, तो उससे भी आप कर सकते हैं, एंड दैट विल बी रियली हेल्पफुल। ओके, सो द लास्ट पॉइंट इज़ लाइक जितने भी बिगनर्स हैं जो भी अपीयर हो रहे हैं 3 नवंबर को टाइपिंग टेस्ट के लिए SSC CHSL वाले में, तो मैं बिगनर्स को यही कहना चाहूँगा, यही एडवाइस है कि अगर आपकी स्पीड लाइक 25 to 30 वर्ड पर मिनट आ रही है, सो यू डोंट हैव टू वरी, एंड डेली आप प्रैक्टिस करो, रेगुलर प्रैक्टिस करो, लाइक अबाउट 2 to 2.5 hours। आई नो टाइपिंग स्टार्टिंग में थोड़ी बोरिंग होती है, बट ग्रेजुअली जब आपको टाइपिंग आ जाती है, लाइक व्हेन यू रीच 40 45 एंड 50 वर्ड पर मिनट, तो टाइपिंग करने में एक तरह से मज़ा आता है। बट जब टाइपिंग आप लर्न कर रहे होते हो तो ट्रस्ट मी उससे ज़्यादा बोरिंग चीज़ कोई नहीं होती है। सो ये चीज़ मतलब ज़रूरी है, टाइपिंग टेस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल भी आप हल्के में ना लें, क्योंकि घर पे टाइप करना एंड एग्ज़ाम सेंटर पे टाइप करना बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। एंड वहाँ पे जाके थोड़ी नर्वसनेस भी होती है, एंड खूब सारे हंड्रेड्स ऑफ स्टूडेंट्स होंगे, एक साथ टाइप करेंगे, तो वो साउंड्स इतने सारे कीबोर्ड्स की, तो वो आपको थोड़ा बहुत डिस्ट्रैक्ट कर सकती है। तो सेफ साइड के लिए अगर आप 40 वर्ड पर मिनट तक अपनी स्पीड को खींच पाएँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट लाइक नियर अबाउट 20 डेज़ बचे हैं टाइपिंग टेस्ट को, तो आप कोशिश करते रहिए, लाइक 2 ढाई घंटे 2 3 घंटे अगर एक दिन में होता है तो उसको मैनेज करिए, रेस्ट लीव ऑन गॉड, बाकी जो होगा देखा जाएगा, बट अपनी तरफ से पूरी कोशिश करिए। एंड दैट्स इट इन दिस वीडियो, थैंक यू सो मच।